संबलपुर पुलिस पक्षरु करा जायथिबा स्वतंत्र अभियान को मिली एक बड़ सफलता। संबलपुर पुलिस धनुपाली थाना, अईंठापल्ली थाना, केतराजपुर थाना, बरईपाली थाना अंचल रे पुलिस पक्षरु विभिन्न स्थान रे चढ़ाऊ करी 108 बोतल बेआईन कप सिरप सहित 24,470 टंका को जबत करी 8 जन को गिरफ्त करा जायछि। एने पुलिस एसडीपीओ तोफान बाग गणमाध्यम को सूचना देछंती। देखो गत जो 20 तारीख दिन आम एसपी साहेब निर्देश क्रमे आमर संबलपुर जिले में जो ड्रग्स विरुद्ध रे जो कार्यानुष्ठान ग्रहण कराई जो आमर कप सिरप है कि अन्य ड्रग्स है तार विरुद्ध जो स्पेशल ड्राइव चली आम गोटे व्हाट्सएप नंबर जारी कराई जो थे कि से माने विभिन्न जगार जो माने पाइबे से माने आमको इनफॉरमेशन देवे से व्हाट्सएप नंबर रे एवं आम से ना गुड़ाक भी गुप्त रखू कौन से प्रकार डिस्क्लोज हेना से आमर स्पेशल टीम फॉर्मेशन होती यंग यंग आमर जो सब इन्स्पेक्टर अच्छा एपीआर अच्छा नहीं आमर टीम फॉर्मेशन होती आम कंटिन्यूअस से बर्तमान राइड सब चलो एवं से आमर पब्लिक मान संबलपुर पब्लिक को गोटे डिमांड था जोटा अच्छी आम कोरेक्स गुड़ाक हो युवक गुड़ा विपदगामी होते से बर्तमान से कराऊँ आमर गत काली जो आम राइड करूँ गुड़ा जगह राइड होता विभिन्न खबर भी आसाला भी तो से कप सिरप आम टोटाल 4 जन को अरेस्ट करूँ। सूचना अनुसार संबलपुर पुलिस खेतराजपुर, बरईपाली और अईंठापल्ली पुलिस पक्षरु रेमेड, चेपेटी, पुलिया ब्रिज, बाटमंगला मंदिर, लक्ष्मी डुंगुरी रेलवे क्रॉसिंग ठारे चंदन नायक, मोहन मेहर, विभीषण महारणा और निजुन नंदंक ठारू 108 बोतल कप सिरप सहित 16,940 टंका को जबत करा जाई अभियुक्तों को गिरफ्त करा जायछि। सेहीपरि संबलपुर पुलिस धनुपाली और खेतराजपुर पुलिस पक्षरु सरला कानी छक, पुटीबंध छक, अनामिका क्लब, धुबापड़ा छक ठारे चलीथिबा सट्टा आडा उपरे चढ़ाऊ करी कैलाश ओराम, आलोक दास, संजीव पोड़, अजय सेंदेरिया नामक अभियुक्तों ठारू 7,530 टंका को जबत करी अभियुक्तों को गिरफ्त करा जायछि। संबलपुर नवीन दास को रिपोर्ट, खबर ओडिशा।